कबूतर देखो, कबूतर नहीं, ये डक है, डक की कोशिश है। आए चट रहा है। मेरे को कहता नजर आया हमें, तो रास्ता पा दिया अपने। मोर है, मुर्गी नहीं दिखी थी, मोर की छोटा सा घोंसला। मुर्गी भी देखा, चल तो रहते हैं, ये तो मुर्गी है। फातिमा इधर देखो, चाचू को देखो, उसको ना देखो। कबूतर और नीचे कोई बैठा है। तो इधर है, खाना किधर जा रहा है? हाँ गोट, आप खेलती हो गोट से? बाहर कबूतरों को डाल देना, ये देखो इतना सारा जाया कर दिया। वीडियो बना वीडियो बना, तस्वीर भी बना ली, मैं वीडियो बना रहा हूँ। दोनों बस आ जाए, अब आ जाए, इनको कुछ नहीं करो। पापा वाली साइड में छोटा उन्हें डाल दो ना। छोटी छोटी है, इनको मैं जूम करता हूँ। ये डक्स हैं बेसिकली। और वो बकरियां, टेडी बकरियां। खाना है ना, खाना पकड़।
लल्ला लल्ला लोरी, दूध की कटोरी, दूध में बतासा, मुन्ना करे तमाशा। बर्ड पार्क से अब निकल रहे हैं और ये बर्ड पार्क में हम आए थे यहाँ पर।